हेलो दोस्तों, आज आप लोगों को बताने वाला हूं कि आपके पास अगर Vivo Y51 Pro 5G फ़ोन है, इस फ़ोन में आप अगर रिंगटोन चेंज करना चाहते हो तो कैसे कर पाओगे? तो सबसे पहले आपको सेटिंग पर क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक कर दोगे तो यहाँ पे साउंड एंड वाइब्रेशन लिखा होगा, इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद नीचे आ जाना है और नीचे आ जाना है, यहाँ पे इनकमिंग कॉल रिंगटोन लिखा होगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ से आप रिंगटोन चेंज कर पाओगे। देख सकते हो बहुत सारी हैं, तो आप लोग यहाँ से आप रिंगटोन चेंज कर पाओगे। और बैक आ जाना है और यहाँ से आप रिंगटोन की जो वॉल्यूम होती है जोर धीरा कर पाओगे। तो आप लोग इस तरीके से अपने फ़ोन में रिंगटोन चेंज कर पाओगे। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को हमारे सब्सक्राइब करना ना भूलें।